সুইচটা খোলা আছে নাকি? ওখানে সুইচটা খোলা আছে নাকি? नहीं तो काज करছি এসে এসে টাচ আছে। हेलो गाइस, तो इस वीडियो में आप लोग जो अभी तक देखे हैं और जो कुछ समझ में आप लोगों को आ रहा है, तो चिमनी में नॉइज़ प्रॉब्लम हो रहा है। तो ये वाला जो मॉडल है, एक कुचिना का एक वेनिसा मॉडल है। तो आपका किचन में कुचिना का अगर कोई भी चिमनी है, जैसे कि कुचिना वेनिसा, वेगा और डिजायर, ये तीनों मॉडल में से अगर कोई भी मॉडल आपका घर में है, ये जो मोटर आप लोग देख पा रहे हैं, ये कुचिना, ये मॉडल, ये वाला मॉडल देखिए, पूरा सील्ड मोटर इसको कहा जाता है, सील्ड मोटर। ये वाला मॉडल को हम, ये जो आज कुचिना वेनिसा, इसका देखिए कनेक्शन वगैरह यहाँ पर लिखा गया है। तो इसको ही हम लोग आपको किस प्रकार से इसका मोटर को खोला जाता है और उसको कैसे दोबारा नया लगाया जाता है, और जो नॉइज़ प्रॉब्लम अभी हो रहा था वो किसके वजह से हो रहा है, वो आपको आगे पता चल जाएगा। मतलब किचन चिमनी का बहुत सारा ऐसा रीज़न होता है किचन चिमनी में, जिससे कि नॉइज़ प्रॉब्लम होता है। तो देखिए, सबसे पहले आपने कितना स्क्रू खोलना पड़ा इस मोटर को निकालने के लिए, उसका जो ब्लोअर है उसको निकालने के लिए। तो पूरा वीडियो को अच्छे से बढ़िया से देखिए, फिर आपको, आप अगर किचन चिमनी रिपेयर वगैरह करते हैं, टेक्नीशियन है खास करके, तो आपके लिए वाला वीडियो है। देखिए किस प्रकार से इसको, इसका जो ब्लोअर वगैरह, वो कैसे, ये जो नॉइज़ हो रहा है इस चिमनी में, तो क्यों हो रहा है वो आपको पता चल जाएगा, और उसको सॉल्व कैसे हम लोग कर रहे हैं इस वीडियो में, वो आपको पता चल जाएगा आगे। इसी प्रकार का वीडियो आप लोगों को अगर देखना पसंद है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, पास में बेल नोटिफिकेशन उसको दबाइए, फिर आपको आगे भी इसी प्रकार का हेल्पफुल कंटेंट मिलता रहेगा। ऑलरेडी बहुत सारा वीडियोस आप लोगों के लिए, आपको अगर टेक्नीशियन बनना है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके बाद देखिए, अभी ये जो ब्लोअर है, देखिए सामने से आपको इसका जो नाट है उसको हाथ से नहीं खुलता है, तो उसके लिए हम लोग, ये देखिए, इसके सहारा लेके हम उसे खोल दिए हैं। ठीक है, ये देखिए ब्लोअर आ गया है मेटल का। अभी हम लोग चला के भी देखेंगे कि प्रॉब्लम कौन सा हो, कहाँ से हो रहा है, नॉइज़ कहाँ से आ रहा है। ठीक है, देखिए पूरा जाम लग रहा है मोटर का, ये जो है ये पूरा जाम हो गया है। तभी इसको चला के देखेंगे कि नॉइज़ यहाँ से आ रहा है कि कहाँ से आ रहा है। इसके लिए तो एक बार जाम अगर है तो उसको रिपेयर करना, ठीक करना होता है। तो देखते हैं वो ऐसे ठीक हो रहा है कि उसको चेंज करना पड़ेगा। पूरा जाम है जिसके वजह से। तो चलिए अभी इसको चला के हम दिखा देते हैं आपको। तो यहाँ पर आपने देख लिए हैं कि इसका जो मोटर का बॉल बेयरिंग है अंदर में, वो पूरा जाम है, और जिसके वजह से वो जब घूम रहा है तो उसमें से नॉइज़ आ रहा है। तो उसको ठीक करने के लिए आपको तो मोटर को पूरा खोल के उसको अंदर को देखना होगा, रिपेयर करना होगा, उसके बाद ही वो ठीक होगा। तो इसके लिए आपको ये जो मोटर है उसको आपको चेंज करना होगा। ठीक है, और इस मॉडल का ये जो है मेटल का ब्लोअर है। आपको अगर इस सभी का ये सभी को स्पेयर पार्ट्स को परचेज करना है, प्राइस जानना है, देन ऑलरेडी इस चैनल में इस सभी का वीडियो दिया गया है। स्पेयर पार्ट्स का, मोटर का कितना प्राइस है, नया अगर लेंगे, ब्लोअर का कितना प्राइस है, सभी सब कुछ। ठीक है, वो सब वीडियो देखिए, इस वीडियो के एंड में आपको वो सब वीडियो मिल जाएगा, वो सब वीडियो देख लीजिएगा, और कहाँ से कैसे ऑर्डर करेंगे सब कुछ आपको पता चल जाएगा। तो देखिए, चारों स्क्रू हमने खोल लिए हैं। ये जो मोटर है इसको अच्छे से निकाल रहे हैं, कनेक्शन कैसे किया जाता है, उसके बाद आपको नया मोटर लगा के भी दिखाएंगे, और उसको वो ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा है उसके बाद वो भी आपको पता चल जाएगा। ठीक है, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपना जितना भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। देखिए यहाँ पर जो प्लग पॉइंट है ऊपर में,
प्लग वायर, ये जो बॉक्स है इसको खोलना होगा, क्योंकि सर्किट में से ही कनेक्शन है मोटर का, वहीं से सब पावर सप्लाई देता है मोटर को। देखिए कौन कौन सा जैक खोला जा रहा है मोटर को निकालने के लिए, उसी हिसाब से आपको भी अपना ये वेनिसा वेगा या डिजायर चिमनी में मोटर को निकालना है। देखिए कौन कौन सा जैक खोलना पड़ रहा है, ठीक है। एकदम आप अच्छे से आप लोगों के लिए वीडियो हम बनाए हैं, आप लोग सीख पाए। तो देखिए कौन कौन सा जैक यहाँ से खुल रहा है।